देखिए देखिए ये आवाज आ रही है ना, ये कट कट की आवाज आ रही है। देखो तो ये आवाज अब कहाँ से हो सकती है। और देखिए ये देखिए कट कट की आवाज आ रही है ना, ये इससे क्या पता चलता है। आप सभी को नमस्कार। आज हमारे पास Hyundai i20 पेट्रोल गाड़ी है, जो कि भैया हम इंजन का बनाते रहते हैं हरदम वीडियो। आज हमने सोचा कि सस्पेंशन का भी तरीका जो है, चेक करने का जो प्रोसेस होता है, इसको चेक कर कैसे किया जाए कि सस्पेंशन में क्या ख़राब हो गया है और किसकी वजह से इतनी ख़राब गाड़ी चल रही है और आवाज़ कितनी आ रही है। हम इन्हीं सब चीज़ों पर बात करेंगे। तो इस गाड़ी में क्या दिक्कत हो रही है कि जब ख़राब रास्ते पे गाड़ी ये चलती है, रनिंग जब करती है, तो बाएं साइड से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, खटखट खटखट की। तो और वैसे भी अगर हम स्टीयरिंग मूव करते हैं फिर भी चूं चूं की आवाज़ आ रही है। तो इसको चेक करते हैं कहाँ से और क्या दिक्कत है। तो सबसे पहले हम कार को स्टार्ट करते हैं और फिर इसकी आवाज़ सुनाते हैं क्या है। आ जाओ अंदर, आ जाओ इधर। एसी का है, चल रही है यार, चली था। तो भैया कार स्टार्ट कर दिए हैं। अब इसको जरा आवाज नोटिस करिएगा, जब हम स्टीयरिंग घुमाएंगे तब आवाज देखिएगा किस तरीके से आवाज आ रही है इसमें। देखिए देखिए ये आवाज आ रही है ना, ये कट कट की आवाज आ रही है। देखो तो ये आवाज अब कहाँ से हो सकती है। और देखिए ये देखिए कट कट की आवाज आ रही है ना, ये इससे क्या पता चलता है कि हमारे स्टीयरिंग में ही ऐब है। जो स्टीयरिंग रैक नीचे लगी है उसमें ऐब है। अब चाहे वो एंड खराब हो, चाहे बाल ज्वाइंट खराब हो, चाहे स्टीयरिंग रैक खराब हो, है ना। और अगर ऐसे घुमाने पर अगर आवाज आ रही है कट कट की, ऐसे ऐसे करने पर, तो ये जो कॉलम की रॉड होती है उसको बोल्ट जो होते हैं लगे होते हैं यहाँ पर। और ये रॉड दिख रही है ना, ये वाली, ये देखो ये दिख रहा है, ये रॉड के जो बोल्ट लगे हैं इसको भी चेक करना जरूरी होता है, लूज ना हो। तो ये बोल्ट लूज नहीं है, हमने चेक कर लिया है। तो भैया अब इसमें जो है हमको क्या चेक करना पड़ेगा, और बिना कार को खोले कैसे हम कंफर्म बता सकते हैं क्या चीज खराब है ना। तो अब देखिए इसमें आवाज जो आ रही है ये स्टीयरिंग रैक से ही आवाज है। अभी हम चेक करते हैं स्टीयरिंग घुमा के और बाहर दिखाते हैं क्या कटा हुआ है क्या नहीं। तो सबसे पहले हम ऐसे ही चेक करवाते हैं आपको मैनुअल ही। तो बाहर ये था, इधर आगे टायर की तरफ, और ये लगा हुआ है स्टीयरिंग रैक, ये देख सकते हैं। अब थोड़ा हम अंदर से कहते हैं इसको घुमाने के लिए, घुमाओ जरा आराम आराम से। ये देखो ये राड देखिएगा अंदर बाहर हो रही है। देखो ये देखो इसमें हाचक है। ये देखिए किस तरीके से इसमें आवाज़ आ रही है। देखो अंदर बाहर हो रहा है और साइड में भी बहुत ज़्यादा पिले है। ये देखो ये जो आ रहा ना, इसी की वजह से आवाज़ आ रही है। तो भैया ये कंफर्म है कि स्टीयरिंग रैक इसका ख़राब है। स्टीयरिंग रैक अब हमको खोलना पड़ेगा। तो इसका स्टीयरिंग रैक खोल के चेक करते हैं। पहले स्टीयरिंग रैक खुलवाते हैं हम इसका। तो भैया अभी इसका स्टीयरिंग रैक चेक किए और कितना ज़्यादा आवाज़ है, क्योंकि जो उसकी साइड में पिले है ना वही ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा कट गया है। इसकी वजह से जो है इसमें चाल ज़्यादा आ गई। इसी की वजह से जब कहीं ख़राब रास्ते पर गाड़ी रनिंग करता है तभी बाएं साइड से ही आवाज़ करता है। तो इसमें जो स्टीयरिंग रैक होता है इसमें लगा होता है डंपर बुश, क्योंकि वो जब रैक बुश जो होता है, रैक बुश उसको बोलते हैं, डंपर बुश उधर लगता है। तो रैक बुश अगर कट जाता है तो इसकी वजह से बाएं साइड से आवाज़ आती है। अगर डंपर बुश कटता है तो दाएं साइड, दाहिने साइड से आवाज़ आती है।
तो बाएं साइड से ज़्यादा आवाज़ आ रही है, दाहिने साइड से बहुत कम आ रही है। स्टीयरिंग खोलने के बाद में हम आपको चेक कराएंगे। तो सबसे पहले हमको ये क्रॉस मेंबर पूरा खोलना पड़ेगा, क्योंकि क्रॉस मेंबर के ऊपर ही स्टीयरिंग बना होता है। और स्टीयरिंग कॉलम को खोलने के लिए जो है अंदर से पूरा राड निकाल देंगे और स्टीयरिंग जो है पूरा क्रॉस मेंबर नीचे उतार के स्टीयरिंग खोल के फिर आपको चेक कराते हैं। और जो इसमें दिक्कत था भैया कि ये सस्पेंसन का ही काम है, तो इसमें जो होगा हम आपको चेक कराएंगे। और भैया अभी तक हमने जितना भी वीडियो बनाया है इंजन के ऊपर ही बनाया है ज़्यादातर, क्योंकि हम सब काम करते हैं, सारे काम से रिलेटेड सब काम करते हैं, जैसे कि मैकेनिकल हो गया, इंजन का हो गया और वायरिंग का काम हो गया, और सारे काम करते हैं। तो ज़्यादातर वीडियो हम इंजन पर ही बनाते हैं। तो भाई सस्पेंसन पे बनाएंगे, क्योंकि आप लोग सपोर्ट करिए तभी हम आगे कुछ बनाएंगे, है ना। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा अगर हमारे चैनल पर नए हैं, और साथ ही साथ लाइक और कमेंट दोनों मारिएगा। तो सबसे पहले इसका क्रॉस मेंबर खोलते हैं और देखते हैं कहाँ से क्या दिक्कत है ना। जो है भैया इसका कंफर्म एसी स्टीयरिंग रैक कटा जरूर है, तो उसको खुलवाते हैं। तो देख सकते हैं भैया इसका स्टीयरिंग रैक इतना ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, देखो इतना ज़्यादा हिल रहा है, देखो ये डक डक कर रहा ना है पूरा। ये देखो राड जो हिल रही है वाली, हिलाओ इधर साइड में। हाँ ये देखिए भैया, यही है भैया राड। ये जो है स्टीयरिंग रैक है, ये पूरा कंप्लीट होता है यहाँ से यहाँ तक पूरा। तो इसका स्टीयरिंग रैक हमको चेंज करना पड़ेगा, और स्टीयरिंग रैक लगाने के बाद में गाड़ी सही हो जाएगी प्रॉपर। जो सस्पेंसन का चेक करने का तरीका है भैया, इसी तरीके से कुछ चेक करते हैं हम लोग। तो इसमें जो था स्टीयरिंग रैक का था। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा भैया, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो। और फिर मिलते हैं कोई नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।